घने जंगल की शांति को गोलियों की आवाज ने तोड़ दिया। कुछ लालची लोग हाथियों की जबरदस्ती तस्करी कर रहे थे। एक माँ हथनी अपने बच्चे को बचाने के लिए चिल्ला रही थी, लेकिन इंसानों की क्रूरता उसके आंसुओं से भी नहीं पसीजी। दांतों की कीमत ने इंसान को अंधा बना दिया था। जंगल रो रहा था, प्रकृति करहा रही थी, पर तभी वन रक्षकों ने हिम्मत दिखाई। तस्करों को पकड़ा गया और हाथी आजाद हुए। कहानी यही सिखाती है, लालच नहीं, करुणा चुनो।